स्वामी जी, एक जो बहुत बड़ी चिंता जिसका जिक्र कपालभाति भी, जो माता जी बैठी हैं वो भी कर रही थी, भांति की बीमारियां ठीक होती है इससे। स्वामी जी, हर माँ बाप ये चाहते हैं कि उनको जो भी प्रॉब्लम है, उनको जिस भी तरह की बीमारी है, ये ट्रांसमिट होकर उनके बच्चों तक ना जाए। तो हमने अक्सर इस पे बात की है, क्या योग के जरिए इस चेन को तोड़ा जा सकता है? टीबी माँ बाप से बच्चों में ना जाए, अस्थमा माँ बाप से बच्चों में ना जाए, क्या योग और आयुर्वेद के जरिए हम इस चेन को तोड़ सकते हैं? ये संक्रमण से होता है। मैं उनका नाम नहीं लूंगा, एक बहुत बड़े आदमी है, उनके फैमिली में हिस्ट्री थी, पहलवान, 5-5 हजार दंड बैठक। हुसैन भाई, आप तो थोड़ा सा जिम में भी थोड़ा सा कभी कभी जोर आजमाइश कर लेते हो। वो 5000 दंड बैठक लगाने वाले महाबलवान, उनको भी करीब 55-60 साल की उम्र में पहुंच के टीबी हो गया। जो आपने जो प्रश्न पूछा, सर्दी जुकाम बुखार ना टूटना, बार बार ये सब खांसी, इसके अलावा कई बार कुछ नहीं होता और एक सडन उम्र आने के बाद में ये अटैक करता है टीबी। तो एक बात खास बताता हूं, हम मकरासन भुजंगासन भी लंग को स्ट्रेंथन करने के लिए भी कर रहे हैं, ये कमर के लिए भी अच्छा है, न्यूरो प्रॉब्लम्स के लिए भी लंबे लंबे श्वासों के साथ करना, रुकना है एक स्थिति में। तो इस चैन को तोड़ा जा सकता है और हमने वो चैन तोड़ दी है। जेनेटिक अस्थमा हमने, दूसरी भी एक बहन है, लास्ट वाली इधर आओ, तुमको कितनी पीढ़ियों से था? ये एक आसन 1 से लेके 5 मिनट करना है। कितनी पीढ़ियों से था तुमको ये? मुझे मेरे नाना को भी था, मेरी माँ को भी है, मासी को भी है और मुझे भी है। माँ, मासी, नाना सबको है। कहाँ से हो तुम? मुंबई से। मुंबई से है। क्या नाम है? रेखा। रेखा। अब इसको 3 पीढ़ियों से चल रहा था ये, और सब में ट्रांसफर हो गया। तुम कैसे बची? इंडिया टीवी पे देख देख के अभी मैंने 8 महीने से कर रही हूँ। इंडिया टीवी पे देख देख के 8 महीने से योग कर रही है। और ये सुनकर बहुत खुशी भी होती है स्वामी जी। मीनाक्षी जी को, हुसैन भाई को, मीनाक्षी, हुसैन जी, सुशांत सिंह ना आते थे, उन सुशांत सिंह शुरू किया था तब से। हाँ, तब से देख रही हूँ। और अब कैसा हाल है? अभी तो मैं सीढ़ियाँ चढ़ पाती हूँ, पहले बहुत हाँपती थी और सुबह उठते छींके चालू हो जाती थी, एलर्जी भी थी, अभी नहीं होती। पहले छींके जीना नहीं चढ़ पाती थी और अब जो है पूर्ण स्वस्थ हो गई। हाँ, बहुत 90%। अभी सर्वाइकल की प्रॉब्लम, बस थोड़ा सर्वाइकल का बच गया, उसके लिए आई। और मेरे बेटे को बोन टेल बहुत दुखता है। हाँ, उसको भी ठीक कर देंगे। जी, आप उनसे मिल लीजिए। मिल लो। हाँ। तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी चल रहा था, उसको भी तोड़ दिया चैन को।